हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू योर किचन रेसिपी विद ताहिरा। और आज के इस एपिसोड में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पिज़्ज़ा सॉस। तो आज हम बनाना सीखेंगे पिज़्ज़ा सॉस किस तरह से बनाएं कि इसका कलर, इसका टेस्ट बहुत ही परफेक्ट आए, बिल्कुल मार्केट की तरह। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। पिज़्ज़ा सॉस बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 1 टीस्पून कसूरी मेथी, 5 छिले हुए लहसुन के जवे, 2 टीस्पून शुगर, 5 सूखी लाल मिर्च, नमक हाफ टी स्पून, 1 टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और टमाटर मैंने लिया है 5। इसे मैंने काट कर धोकर रख लिया है और इसकी आई भी निकाल ले। एक बॉल में मैं लूँगी टमाटर, लहसुन और सूखी लाल मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा नहीं खाते हैं तो इसके बीज निकाल दें, कुछ के बीज निकाल दें ताकि इसका तीखा कम हो जाए, बाकी सबका रहने दें, क्योंकि इससे हमारा पिज़्ज़ा सॉस बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आएगा, बहुत अच्छा कलर भी आएगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी 1 कप वाटर। फिर अब इसे हम पकाएंगे। कढ़ाई हमारा गर्म है। अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ ये सारी चीज़ें और फिर इसे ढककर 15 मिनट तक पकाऊंगी। बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है। पानी भी कम ऐड करें ताकि ये गलकर अपने आप ही पानी खुश्क हो जाए, मतलब सूख जाए। तो इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है टमाटर का, वरना पानी पानी लगता है। 15 मिनट हो चुका है, देखते हैं। देखिए टमाटर भी बिल्कुल गल चुका है और इसका पानी भी खुश्क होने वाला है। अब फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। अब इसका छिलका मैं उतार ले रही हूँ। अगर आप टमाटर पूरी तरह से अच्छे से गला देंगे तो बहुत ही इजी तरीके से सारा छिलका निकल जाएगा, वरना छिलका नहीं निकल पाएगा। अब मैं इन्हें अच्छे से क्रश कर लूँगी ताकि इसे ब्लेंड करने में आसानी हो। ये सारे टमाटर क्रश हो चुके हैं। अब मैं इसे एक बॉल में निकाल लेती हूँ ताकि ये ठंडा हो जाए। देखिए अब हम ये सारी चीज़ें ठंडी हो चुकी है। अब मैं इसे एक मिक्सर ब्लेंडर में डालकर पीस लूँगी। थोड़ा थोड़ा पानी यूज़ करें ताकि ये ईजिली प्यूरे बन जाए। देखिए टमाटर प्यूरे हमारा रेडी हो चुका है। अब आगे हम पिज़्ज़ा सॉस की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई गर्म है। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 2 टीस्पून वेजिटेबल ऑयल। फिर मैं इसमें डालूँगी फ्लेवर के लिए कसूरी मेथी। मैं पिज़्ज़ा सॉस में कसूरी मेथी का यूज़ करती हूँ, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है पिज़्ज़ा सॉस का। अब मैं ऐड करूँगी 1 टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। फिर ऐड करेंगे टमाटर प्यूरे। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से बहुत ही अच्छा कलर आएगा टमाटो प्यूरे का, बिल्कुल मार्केट की तरह ये पकने के बाद दिखेगा। बहुत सारे लोग मिस्टेक ये करते हैं कि इसे सबसे पहले तो पका लेते हैं, उसके बाद ब्लेंड करते हैं, उससे इसका कलर बहुत ही लाइट हो जाता है। इस तरह से कभी नहीं करना चाहिए। आगे टमाटर को आप पीस कर प्यूरे बना लें, फिर इसे पकाएं तो इसका बहुत अच्छा कलर आएगा। 1 से 2 मिनट पक चुका है। अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ 2 टीस्पून शुगर, नमक, और मैं डालूँगी 2 टीस्पून विनेगर। वाइट विनेगर मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। विनेगर डालने का बेनिफिट ये होता है कि टमाटर प्योरे हमारा ज़्यादा दिन तक चलता है, इसे हम स्टोर भी कर सकते हैं। अब मैं इसे 5 से 6 मिनट के लिए पकाऊंगी। 5 से 6 मिनट पकने के बाद देख ऑयल सॉस के ऊपर आ चुका है। इसका मतलब ये है कि सॉस हमारा रेडी हो चुका है। आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। पिज़्ज़ा सॉस को आप टमाटर प्योरे की जगह पे भी यूज़ कर सकते हैं। इसे टमाटर प्योरे की जगह पे यूज़ करें या फिर पिज़्ज़ा बेस पे लगाकर पिज़्ज़ा बनाएं, ये बहुत ही अच्छा रहेगा। आप तरह तरह के पिज़्ज़ा इससे बना सकते हैं। इस तरह से अगर आप सॉस रेडी करते हैं तो बिल्कुल मार्केट की तरह आप सॉस बना पाएंगे, उसी की तरह कलर और फ्लेवर भी आएगा। इस पिज़्ज़ा सॉस से तरह तरह के पिज़्ज़ा बनाएं, शाम को एंजॉय करें, मेहमानों को खिलाएं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी कर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।